हाँ जी, आज मैं अपनी साइट पे आया हूँ जिधर हम ये अभी ये स्टील फैक्ट्री बना रहे हैं। स्टील स्ट्रक्चर है ये। और मैं आपको फुटिंग के बारे में थोड़ी इन्फो देना चाहता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये हमारा पेडेस्टल कॉलम है, ठीक है। इसका ऊपर ये बेंड आ रहे हैं, आपको पता है। ऊपर से इसके ऊपर हमारे एंकर बोल्ट्स आ जाएंगे और एक टेम्पलेट लग जाएगी ऊपर। उसके बाद उस पे जो है ना, फिर हमारा स्टील स्ट्रक्चर जब आएगा तो उसके ऊपर बेस प्लेट लगेगी। तो ये हमारा पेडेस्टल कॉलम है। इसके साथ ये जो कॉलम आपको नज़र आ रहा है, ये प्लांटेड कॉलम है। इस डायरेक्शन में भी है और उस डायरेक्शन में भी है। ये हमारी बाउंड्री लाइन जो होगी, इस पे हमारा ग्रेड बीम जाएगा। तो उस ग्रेड बीम को के लिए ये प्लांटेड कॉलम है, ठीक है। ये हमारे ड्राइंग में। बाकी ये पेडेस्टल सेपरेट है जिसके ऊपर हमारा स्टील स्ट्रक्चर आएगा। तो ये बाहर से बाउंड्री वॉल जो बनेगी बिल्डिंग की, उसके लिए ये प्लांटेड कॉलम्स है। तो उसके बाद ये हमारी फुटिंग है। हमारी जो फुटिंग की थिकनेस है वो 60 सेंटीमीटर है। तो अभी हमारी जो स्पेसिफिकेशन है ड्राइंग में, उसमें जो बॉटम कवर है फुटिंग्स का, वो 75 mm है। तो नीचे 75 mm का हमारा कवर ब्लॉक आ गया है नीचे। ये कवर ब्लॉक है हमारा, सही है, 75 mm का। उसके बाद हमारी जो फुटिंग की आपने शॉर्टर डायमेंशन जो होगी वो चेक करनी है। तो जब बॉटम से आपने स्टील रिइंफोर्समेंट जो आपने बिछानी है, तो शॉर्टर डायरेक्शन वाली आपने पहले बिछानी है। अब मेरी इस फुटिंग के मामले जो है, ये मेरी फुटिंग का जो शॉर्टर डायरेक्शन ये आ रहा है। तो मेरी देखें, नीचे जो मेरी शॉर्टर डायरेक्शन की बार्स हैं वो पहले ले की हुई हैं, उसके बाद जो है लॉन्ग डायरेक्शन टाई किया हुआ है। फिर जब हम टॉप में आते हैं तो टॉप में हमारा जो शॉर्टर डायरेक्शन है वो ऊपर आ जाएगा, नीचे शॉर्टर डायरेक्शन नीचे आएगा, ऊपर शॉर्टर डायरेक्शन ऊपर आ जाएगा, और लॉन्ग डायरेक्शन ऊपर में नीचे वाली साइड आ जाएगा। तो इस तरह आपने इसकी फॉर्मेशन करनी है फुटिंग में, जब भी आप स्टील रिइंफोर्समेंट बाइंड करवाएंगे साइड पे, ठीक है। दूसरी चीज़ आपने ये चेक करनी है कि ये जो चेयर बार होती है ये अक्सर गलत बनाते हैं ना ये। तो ये आपने चेयर बार का साइज़ आपने कैसे चेक करना है, तो आपने उस हिसाब से अपने बेंडर को बता देना है कि आपने चेयर इतनी बनानी है। अक्सर वो मिस्टेक कर देते हैं। उसमें ये कि आप 75 mm जो बॉटम कवर है वो माइनस करें, डिडक्ट करें। उसके बाद आपकी जो बॉटम मेश बन रही है, 2 डायरेक्शन में जो स्टील आ रहा है, वो जितने मिलीमीटर में है तो वो आप वो माइनस कर लें। आपकी टोटल जो फुटिंग की थिकनेस है उससे आप कवर ब्लॉक जो है नीचे का, और उसके बाद जो नीचे वाली मेश है और टॉप वाली मेश है, इन दोनों का आपने डिडक्शन कर लेना है। और उसके बाद आपने टॉप का जो है कवर, वो भी आप 5 to 7 सेंटीमीटर तक कंसीडर कर लें। 5 सेंटीमीटर कंसीडर कर लें, वो आप डिडक्ट कर लें। उसके बाद आपके पास जो बच जाएगा वो आपकी चेयर बार की हाइट होगी, सही है। उतनी चेयर बार आपने बनवानी है, क्योंकि 5 to 7 सेंटीमीटर ऊपर आपका टॉप कवर कंक्रीट का आएगा तो काफ़ी, इससे ज़्यादा आ जाएगा तो क्रैक आने के चांसेस हो सकते हैं, सही है। तो ये इस तरह आपने इंश्योर करवाना है। दूसरा ये है कि आपने इसकी डायमेंशन चेक करनी है। जब इंस्पेक्शन करेंगे डायमेंशन चेक करनी है कि शॉर्टर डायरेक्शन में डायमेंशन कितनी आ रही है, लॉन्गर में कितनी आ रही है, ये चीज़ आपने चेक करनी है। और बाद में ये कि आपने क्लीनिंग चेक करनी है। अब इसमें क्लीनिंग नहीं है, एयर ब्लोअर से क्लीनिंग करें, उसके बाद इसमें थोड़ा सा वाटर स्प्रिंकलिंग भी करें कंक्रीट पोर करने से पहले, तो इंशाल्लाह आपकी जो है काम की क्वालिटी अच्छी हो जाएगी। एक और चीज़ है कि आपने कॉलम की डायमेंशन चेक करनी है। ये जो पेडेस्टल है, ये आपके पास ड्राइंग में इसकी जो डायमेंशन होगी, फॉर एग्जांपल हमारा ये 40/70 का है, 40 सेंटी/70 सेंटीमीटर का हमारा कॉलम है। तो इसका हमारा जो ये रिंग होगा ये हमारा 32/62 का होगा, सही है। तो ये आपने इस तरह चेक करना है। उसके बाद आपने इसकी सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस चेक करना है। आपने मीटर, जो आपका मीटर होगा उसको आपने मायरिंग टेप जिसको बोलते हैं, वो आपने 1 मीटर तक रख लेना है। 1 मीटर में आपने काउंट करने के कितने आपके रिंग्स आ रहे हैं, तो इस तरह आपने चेक कर लेना है। अगर फॉर एग्जांपल 10 सेंटीमीटर सेंटर टू सेंटर है तो आपके 11 रिंग्स आएंगे 1 मीटर में, तो ये आपने चेक करना है। दूसरा आपने चेक करना है कि ये जो रिंग्स हैं इसको बाइंड सही किया हुआ है या नहीं है बाइंडिंग वायर से। जिधर भी हमारा जो मेन वर्टिकल बार्स आ रहा है उस हर जगह पे उसको बाइंड
किया होना जाना चाहिए। ठीक है, उसके बाद आपने ये जो हमारा कॉलम है, इस कॉलम की जो रीइंफोर्समेंट है, ये वाला फेस, इस फेस से आपने ये शटरिंग का फेस चेक करना है कि आपका कितना डिस्टेंस आ रहा है। इस तरह आपने चारों साइडों से चेक करना है, ताकि आपने ड्राइंग में चेक करना है कि ड्राइंग में क्या डिस्टेंस आ रहा है, फिर आपने साइड पे भी चेक करना है। तो इस तरह आपकी एक्यूरेसी अच्छी हो जाएगी। फिर उसके बाद आपने करना है, इसका प्लम करना है, इसका जो वर्टिकलिटी सही करवानी है, प्लम करवाना है, सही है, स्पिरिट लेवल से। और बाद में उसको अगर एक दो साइडों से सपोर्ट भी देने पड़े तो सपोर्ट दे देना है, उससे ये होगा कि आपकी वर्टिकलिटी सही रहेगी। और बाद में आपने ग्रिड लाइन, ग्रिड टू ग्रिड डिस्टेंस चेक करना है। फॉर एग्जांपल मेरी वो फुटिंग है, वो वाली है, उसका जो फुटिंग का जो ग्रिड आ रहा है, ग्रिड लाइन, उस ग्रिड लाइन से इसका ग्रिड लाइन चेक करना है। तो डिस्टेंस चेक करना है कि वो सही आ रहा है ड्राइंग के मुताबिक या नहीं। फिर इसका इसके साथ फिर आपने क्या करना है, मेरे अब जैसे एक ये मेरी ग्रिड लाइन है और एक ग्रिड लाइन ये है, इसका आपस में 90 डिग्री आपने चेक करना है। 3, 4, 5 मेथड से भी आप डोरी लगा के चेक कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि आप सर्वेयर को बोल के कि मुझे इसके इस बेल्ट को उठा के दे दो, वो आपको जो उसने मार्किंग की हुई है कॉलम की, वो आपको इस बेल्ट उठा के देगा। आपने उसके जो इस बेल्ट है कोऑर्डिनेट्स, वो अपनी ड्राइंग पे प्लेस कर लेने हैं ऑटोकैड में, तो उधर से भी आपको पता चल जाएगा कि हमारा काम एक्यूरेसी के साथ हो रहा है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम फिर मैं आपको मज़ीद इसके बारे में बताऊँगा।